थैंक यू। और अभी तो रुको, क्लाइमैक्स अभी बाकी है। अरे कहना क्या चाहते हो? बड़ा हरामी हो बेटा। गया। अबे साले। इतने तेजस्वी लोग हैं हमारे पास। अब अगर तुम लोगों को ये वीडियो पसंद आई तो यार लाइक मारो, और अगर तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो।